यह लड़का इंटरनेट पे एक वीडियो देखता है जिसमें कोलगेट सोडा विनेगर और एसिड की सहायता से फोन को साफ करना दिखाया जाता है। इस लड़के के हाथ में भी चुल मस्ती है। यह अपना फोन इसी तरह साफ करना चाहता है, इसलिए अपने दोस्त का फोन लेकर आता है और उसका बैक कवर को निकालता है। फोन की कवर को एक बाउल के अंदर डालता है। उसके बाद फोन के ऊपर थोड़ा सा कोलगेट और नमक और विनेगर और उसके ऊपर कुछ एसिड डालकर उसे ऊपर झाग बनने लगता है और सभी को अच्छे से मिक्स कर देता है। उसके बाद वह उसे 24 घंटे के लिए छोड़ देता है। पहले बॉय हो तो लाइक करो, क्यूट सी गर्ल हो तो हैशटैग गर्ल कमेंट करो। लड़का 24 घंटे के बीच जाने का बहुत ही तेजी से इंतजार कर रहा होता है और रिजल्ट पाने के लिए बहुत ही खुश होता है। 24 घंटे के बाद जब लड़का कवर को एसिड के अंदर से बाहर निकालता है तो वह नया जैसा हो जाता है। यह देखकर वह बहुत सरप्राइज होता है।